आप भी फनी वीडियो बनाते हो और आपको किसी तरह की फनी वीडियो ट्रेंडिंग टॉपिक या उस तरीके के आपको फनी वीडियो क्लिप अगर आप चाहिए और उनमें होने वाले इस्तेमाल होने वाले जो ऑडियो क्लिप अगर आप अपनी वीडियो में लगाना चाहते हो तो आपको क्या करना है कि आपको गूगल पर जाना है। गूगल पर जाने के बाद इस वेबसाइट को सर्च करना है और जो पहली वेबसाइट है उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ से अपने जितने भी आपको फनी वीडियो या ऑडियो क्लिप चाहिए वो बस यहाँ से डाउनलोड कीजिए और अपनी वीडियो में इस्तेमाल कीजिए। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस चैनल पर आपको और भी इस तरह के नए नए वीडियोस मिलते रहते हैं।